हेलो फ्रेंड, मेडिकल हेल्थ चैनल में आप सभी का स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आज बात करेंगे श्वास और खांसी के लिए बेस्ट सिरप कौन सा है। तो अब बात करें एम्ब्रोडेल एस नाम से आपको किसी भी मेडिकल पे मात्र 39 रुपये का सिरप है, जो कि आपका 39 रुपये में आपकी श्वास और खांसी को राहत मिलेगी। एम्ब्रोडेल एस सिरप जो कि मार्केट में किसी भी मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल मिल जाएगा। आप देख सकते हैं, जो कि अरेस्टो कंपनी द्वारा बनाया जा रहा है, उसी के द्वारा मार्केटिंग की जाती है एम्ब्रोडेल एस सिरप।